अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। ज़िशान टेक्निकल फैसलाबाद से आपके लिए आज हम जबरदस्त डील लेकर आ रहे हैं। बिजली से परेशान लोगों के लिए चंद ऐसी टिप्स आपको बताएंगे जिससे आप अपनी बिजली का बिल बहुत ही कम कर सकते हैं। अगर आपकी चीज 100 वाट के ऊपर चलती है, वो 40 वाट के ऊपर चलेगी। हम आपके लिए लेकर आए हैं नॉर्मल सीलिंग फैन को BLDC टेक्नोलॉजी में आप तब्दील कर सकते हैं। जिस तरह के आपका कोई भी नॉर्मल सीलिंग फैन हो, आप उसको AC/DC इन्वर्टर में शिफ्ट कर सकते हैं। वही सीलिंग फैन आपका 35-40 वाट के ऊपर चलेगा। ये इंतहाई मुनासिब कीमत के ऊपर आपको करके देंगे। हमारे पास नए सीलिंग फैन भी होते हैं, क्वालिटी के अंदर भी, लोकल भी। जिस तरह के किसी को चाहिए वो राब्ता कर सकते हैं। बिल्कुल 0 मीटर कंडीशन के अंदर। ये देखे जंबो साइज बॉडी है इसकी, यहां से यहां तक देख ले, आपको खुद अंदाजा हो जाएगा। 1 फुट इसकी बॉडी है, जबरदस्त टेक्नोलॉजी है। इसके साथ हम BLDC मोटर भी आपके लिए लेके आए हैं। BLDC लेटेस्ट टेक्नोलॉजी। आने वाला वक्त आपको पता है कि BLDC के ऊपर शिफ्ट हो रहा है। आप अपने घरों में एयर कूलर के अंदर बलिनो मोटर की जगह से अगर तंग आ चुके हैं तो आप बलिनो मोटर को छोड़ें, बलिनो की जगह पे BLDC लगाएं। हमारे पास 2 टाइप की मोटर होती है। वो बलिनो मोटर उठा के दे भाई, ब्लैक मोटर लेके आ। ये देखें, ये मोटर 1 साल के बाद या 6 माह के बाद खराब हो जाती है। आप इस चीज को बखूबी समझते हैं कि अगर आपको ये 1200-1300 रुपए की मिलती है या 1000 की, इसमें कुछ बंदे बोलेंगे कि ये 900 की आती है, तो मान लेते भाई आपकी बात, ये 900 की है। ये फिर भी कबाड़ है, ये किसी काम की मोटर नहीं है, ये कबाड़ है। इसकी जगह पे आप लगाएं BLDC लेटेस्ट टेक्नोलॉजी। इसके साथ कार्ड भी होगा, रिमोट भी होगा। इससे पहले मैंने वीडियो यूट्यूब के ऊपर, टिकटॉक, इंस्टाग्राम पे अपलोड किए, वो भी आप चेक कर लें। इसकी RPM तकरीबन 1900-2000 इसकी RPM है, और ये 45-50 वाट के ऊपर चलती है। ठीक है, वापडा पे भी चलाएं, सोलर पे चलाएं, दोनों के ऊपर चलाएं, नो टेंशन। इसी तरह ये वाली मोटर भी वापडा सोलर दोनों के ऊपर डायरेक्टली चलाएं। टोटल रिमोट कंट्रोल है, बटनों के ऊपर भी कंट्रोल कर सकते हैं। आपकी मर्जी है बटन लगाएं या ना लगाएं। आप इसका पंप वगैरह, मूविंग मोटर, हर चीज आप जो है ना इसकी रिमोट कंट्रोल कर सकते हैं। सेम इसी तरह आप इस मोटर को रिमोट कंट्रोल कर सकते हैं। वाटर पंप डायरेक्ट लगेगा, अदरवाइज बाकी जो चीजें हैं ये आपकी लगेंगी रिमोट के ऊपर, कार्ड के ऊपर लगेंगी, रिमोट से कंट्रोल होगी। इसी तरह हमारे पास सीलिंग फैन को AC/DC बनाने के लिए इनके पास मौजूद है इलेक्ट्रिक शीट 4.5 सूत्र के अंदर। मार्केट के अंदर आपको लोग 4 सूत्र करके, 4.5 सूत्र करके देते हैं, मगर 4 सूत्र की होती है, 4.5 की नहीं। ये चेक करके लेके जाए, 4.5 सूत्र ना हो तो आपके पैसे वापस। इसी तरह हमारे पास 18 स्लॉट के अंदर भी स्टेटर मौजूद है, रिवाइंडिंग शुदा और बगैर रिवाइंड के। जिस तरह के आप देख सकते हैं हमारे पास है, बहुत ज्यादा क्वांटिटी में स्टॉक मौजूद है। इधर भी पड़े हुए हैं। मैं आपको अपना गोदाम भी चेक करवाता हूँ यार। इनके साथ मैग्नेट वगैरह, वो भी भाई, इसको मैग्नेट भी, ये मैग्नेट वगैरह भी इनके पड़े हुए, हर चीज। ये देखें, बिल्कुल ओरिजिनल क्वालिटीज के अंदर। आपको किसी भी किस्म की नया पंखा खरीदने की जरूरत नहीं है। आप पुराने पंखे को जो है ना नए जैसा बना सकते। किसी भाई ने पंखे को रंग करवाना, वो हमारे साथ राब्ता कर ले। ये देख लें, 11:17 टाइम देख ले क्या हुआ। आपके लिए वीडियो बना रहे हैं, अभी मैं आपको लेके चलता हूँ। आप ये अगे हूं ना, मैं उस्ताद। मशीन के ऊपर हम खुद ही रिवाइंड करते हैं, हर चीज मैन्युफैक्चरिंग हमारी खुद की है। ठीक है, यहाँ पे हमने इंशाल्लाह आने वाले वक्त में हम आपको लेके चलेंगे एक मुकम्मल फैक्ट्री के अंदर। हमारे पास क्वांटिटी के अंदर इनके डब्बियां वगैरह भी मौजूद है। अगर आपने नीचे लगानी हो किट, तो उसके लिए हमारे पास डब्बियां वगैरह हर चीज इनकी मौजूद है। नक्के वगैरह भी इसके पड़े हुए हैं। जितने भी किसी को 100, 50, 1000 भी चाहिए हो ना, मिल जाएगा। इसी तरह हमारे पास ये देखें, क्वांटिटी के अंदर 18 स्लॉट का स्टेटर, प्योर इलेक्ट्रिक शीट, 4.5 सूत्र, कॉपर वाइंडिंग में, बगैर वाइंडिंग के। जिस तरह भी किसी को चाहिए, जितनी भी क्वांटिटी चाहिए, मैग्नेट वगैरह हर चीज हमारे पास अवेलेबल है। नए पंखे, पुराने पंखे, नया पंखा लेने से बेहतर है कि आप पुराने पंखे को AC/DC बनाएं। इंशाल्लाह ये पंखे के अंदर हम BLDC मोटर फिट करके आपको चला के चेक करवाएंगे, और इसके RPM वगैरह हर चीज। ये जी हमारा सेटअप है। हमारा सेटअप है फैसलाबाद मिल्लत रोड, दयालगढ़, एक गांव के अंदर। अल्हम्दुलिल्लाह हमने जंगल में मंगल लगाया हुआ है, और हमारी जो सर्विस है अल्हम्दुलिल्लाह काबिल एतमाद होगी।
100% ओरिजिनल काम करते हैं, किसी भी किस्म की शिकायत का मौका नहीं आपको मिलेगा। हमारी जो सर्विस है हम उसके अंदर आपको हाई क्वालिटी के बैरिंग वगैरह मशीनी फिटिंग करके देंगे, बेआवाज हर किस्म के पार्ट्स हमारे पास अवेलेबल होते हैं। ठीक है, ये देखें हर चीज के लिए हमने एक प्रॉपर टूल का इस्तेमाल किया हुआ है हर चीज के लिए। तो ये माशाल्लाह मेरे शागिर्द बैठे हुए हैं, इस टाइम मेरे पास 3 शागिर्द हैं, 2 छुट्टी पे गए हुए हैं। ठीक है, 5-6 शागिर्द मेरे पास काम करते हैं। ये कल से ये भी चला जाएगा कणक वढ़ने के लिए, और इंशाल्लाह हम जो है ना हमारा जो सेटअप है, हमारा जो काम है वो चलता ही रहेगा। ये भली कणक वड्डे या ना वड्डे साडा काम चलता ही रहना अल्लाह दे हुक्म नाल। और यार ये देखें, मैं आपको एक चीज दिखाना भूल गया, ये देखें बलिनो BLDC दोनों में फर्क क्या है। इसमें कार्बन नहीं होते, इसमें कार्बन होते हैं। ये ब्रशलेस मोटर है, इसमें कार्बन होते हैं। इसके साथ भी कार लग जाता है, इसके साथ भी लग जाता है, मगर इसकी लाइफ ज्यादा है, इसकी लाइफ कम है। बाकी आपको पता होगा, आपने इस्तेमाल की हुई है। मजीद इस तरह की वीडियो देखने के लिए ज़ीशान टेक्निकल इन्फॉर्मेशन यूट्यूब, टिकटॉक, इंस्टाग्राम, फेसबुक को फॉलो कर लें। अगर आपकी कॉल अटेंड ना हो तो 2-3 मरतबा करेंगे, इंशाल्लाह आपसे रब्ता हो जाएगा। कोई ऐसा मसला नहीं, जुम्मे के टाइम कॉल नहीं करनी, नमाज के टाइम कॉल नहीं करनी, अदरवाइज आप कॉल कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर, चैनल को लाजमी फॉलो कीजिएगा। ये हमारा सेटअप है। अल्लाह हाफिज।